सुबह सुबह चाय की चुस्की लेना ज्यादातर लोगों को पसंद होता है। चाय की खुशबू सुबह के आलस को भगाने के लिए काफी होती है। अक्सर लौंग का प्रयोग भोजन में सुगंध बढ़ाने के साथ स्वास्थ्य को मजबूत करने के लिए काढ़े के रूप में भी होता है। लौंग को कई तरीकों से प्रतिदिन डाइट का हिस्सा बनाया जा सकता है, जिससे हम अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं। विशेषज्ञों के अनुसार लौंग में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर पाया जाता है। ये फ्री रेडिकल से शरीर को होने वाले नुकसान के खिलाफ लड़ता है। इसके अलावा इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। लौंग में रोगाणुरोधक, वायरस रोधी, सूक्ष्मजीव विरोधी गुण पाए जाते हैं, जिससे आम संक्रमण, सर्दी और खांसी दूर होता है। लौंग चाय का इस्तेमाल पाचन बढ़ाने में मददगार होता है। स्वस्थ पाचन से जल्दी वजन कम किया जा सकता है। मेटाबॉलिक दर को बढ़ाकर लौंग की चाय वजन घटाने का काम करती है। लौंग में सूजन रोधी गुण होने के कारण मसूड़ों की सूजन को घटाने के साथ आपके दांत के दर्द को भी घटाता है। इसके अलावा लौंग के साथ चाय का सेवन आपके मुंह से बैक्टीरिया को भी दूर करने में सहायता करता है। कई शोध के अनुसार बिना दूध की चाय में प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाले गुण शामिल होते हैं, जो स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने में सकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं और प्रतिरोधक क्षमता में सुधार कर सकते हैं। Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.